सीना ऊपर से लगातार एम्बुलेंस के जाने की आवाज आ रही है, घबराहट सी हो रही है, कंपन सी पड़ रही है, मतलब मैं बता नहीं सकती। शिवा हो गया है बीमार, शिवा को लेके जा रही हूँ हॉस्पिटल। यहाँ पर सब्जी डाल दी है बैग में, क्योंकि घर में अपनी सब्जियां होती हैं और यहाँ पर अपनी सब्जियां नहीं मिलेगी, तो मम्मी जी ने क्या क्या डाल दिया है। देखो भिंडी डाली है, ये परोड़ है, जिसको आप क्या क्या बोलते होंगे, आपने बहुत सारे नाम बताए हैं, पिंडोल वगैरह, पता नहीं क्या क्या बोला है आपने, पर मुझे याद नहीं रहती। शिमला मिर्च दे दी है और लहसुन डाल दिया है, प्याज डाल दिया है, खीरा डाल दिया है। तो बच्चे जब भी घर से जाते हैं ना, ऐसे घर से जाना हो तो पेरेंट्स कभी उन्हें खाली नहीं भेजते खाने के लिए, कभी कभी बीच में जब आना होता है तो घर से ऐसे ही बैग थैले भर के लाने पड़ते हैं। और मिर्च भी दे दिया, देखो मिर्च अपने लगी है, तो ये वाली क्या है, क्या खाएं, चिप्स। अभी देखो दोनों चिप्स खा रहे थे। शिवा की तबीयत बहुत खराब थी, कल रात को इसने बहुत सारी वॉमिटिंग की, आज भी इसने वॉमिटिंग की। मुझे डाउट था कि कहीं दिन को भी ये वॉमिटिंग करेगा। अब चिप्स मांग रहा है। आपने खा लिया पूरा? क्या मैंने खाया? खाया नहीं, आपने खाया था तो? हाँ मैंने भी खाया। तो और देखो लैपटॉप पे मूवी लगी हुई है। आधे से ज्यादा मैंने इसको दिए, 5-6 पीस मिले मुझे। हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और सब अपने अपने घरों में सुरक्षित होंगे। तो अभी आपको नए किचन से ब्लॉग को स्टार्ट कर रही हूँ। नया किचन आपको देखने को मिलेगा। हाँ देखो कैसे चिल्ला रहे हैं दोनों। शिवा शाम को जैसे मैंने आपको बताया, इसको उल्टियां हो रही थी बहुत ज्यादा, और आज भी इसकी तबीयत बहुत खराब थी। मुझे डर लग रहा था कि कहीं हॉस्पिटल की नौबत पड़ जाएगी इसकी भी। और अब देखो इस लड़के का, अभी जूस मांग रहा है। जूस हो रहा है, जूस दे दो और मम्मा वो दे दो। और दिन को भी इसने मैंने पूरे सफाई की तो दिन को इसने वॉमिट कर दी फिर से बिस्तर के ऊपर, और फिर से मुझे सब कुछ उठाना पड़ा, बेडशीट वगैरह सब कुछ धोनी पड़ी फिर से। और ये ऐसा चिपक रहा था मेरे साथ कि मतलब हिल भी नहीं रहा था कि मम्मा के पास रहने। फिर इसको सुलाया तब मैंने काम निपटाया। अब दोनों लड़ाई हो गई उनकी। देखो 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 इन दोनों के हाल, देखो एक देखो इसको मना कर रही है, लैपटॉप कोई चार्जर तोड़ दोगे। कौन से स्कूल में पढ़े हो जी? ये क्या है? शिवा क्या ये? शिवा ने बोला एलिफेंट। एक्चुअली क्या है कि इनको पढ़ाते हैं फोनेटिक साउंड से ए, तो और शिवा ने बोला एलिफेंट, लड्डू सिंह। और शिवा के पापा बोलते हैं वाह। तो भाई ऐसे एलिफेंट ही बनता पापा एलिफेंट था, फोनेटिक साउंड से पढ़ाते हैं। चलो एनिमल्स क्या क्या बोला इसने? एनिमल्स पढ़ाओ चला पढ़ाओ। आप शुभी के पापा की बारी शिवा को पढ़ाएंगे। एनिमल्स बोलो। मैं जा रही हूँ किचन के अंदर, शुभी के पापा ये क्या है एप्पी ट्री। ये क्या है? रुक जा, ये क्या है? वहाँ देखो जरा शुभी किसकी पेंटिंग बना रही है, शुभी। और देखो फोन कैसे रखा है, और वहाँ पे उसकी वीडियो शूट हो रही है आर्ट एंड क्राफ्ट की। हाँ रहने दे, बंद कर। तो अभी है सुबह का टाइम, और सुबह अभी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर, घर से ना एक्चुअली आम लाए थे तो वो बोरी में ही बंद थे अभी। तो मैंने इनको बोला, मैंने कहा इनको पेटी में डाल देते हैं, और ये सारे जैसे इधर उधर बांट भी देंगे पड़ोसियों में भी, तो इसीलिए इनको डाल रहे हैं अभी। हिमाचल की एक नई सुबह और एक नई जगह में आपका स्वागत है। तो आपने पहले वाला ब्लॉग देखा होगा तो आपको पता होगा, हम हैं अभी अपने हस्बैंड के साथ, और ये अभी मैं आपका पता किस दिन, थर्ड डे मैं आपका स्वागत कर रही हूँ। 2 दिन मैंने कोई भी ब्लॉग शूट नहीं किया था, क्योंकि ऑलरेडी मेरे जो पीछे वाले ब्लॉग थे वो पेंडिंग थे, मतलब वो ज़्यादा हो गए थे ब्लॉग। तो मैंने सोचा था कि पहले उनको अपलोड कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपके लिए ब्लॉग लेकर के आऊँगी। शुभी की भी क्लास लगी है बाहर। मसाला पेट में ताला 16.5 15 के 15 दूनी 30 है 45 चौके की क्लास चली थी जैसे मैंने आपको दिखाया, और इसकी अभी टर्न आ गई थी रीडिंग करने की। तो मैं चुप हो गई, क्योंकि यहाँ पे किचन है और बाहर उसके साथ ही रूम है। तो आपको बाहर के नज़ारे भी मैं अभी दिखाऊंगी। अभी सुबह का पता कितना टाइम हो चुका है, 9:30 हो रही है, और अभी शिवा की क्लास भी लगने वाली। उससे पहले मैं पता क्या कर रही थी यहाँ पर, एक्चुअली दूध था 2 दिन का, क्योंकि शिवा को जैसे वॉमिटिंग हो रही थी। अब कल से तो ये ठीक है, कल से इसको वॉमिटिंग नहीं हो रही थी, इस वजह से मैं वीडियो नहीं बना पाई। तो आज तो ठीक है। आज सुबह इसको अब लूज मोशन लग गए,
पता नहीं अब, अभी तो एक बार ही गया है, पता नहीं दिन तक क्या होगा। इसका पेट ही मुझे लगता है ठीक नहीं है। तो अभी मैं सुबह सुबह 2 दिन का दूध मेरा बचा था, तो इसको मैंने जैसे कल भी बॉईल किया, किसी ने भी नहीं पिया दूध, तो कल भी मैंने दूध नहीं लिया था, तो ये ज़्यादा हो गया है यहाँ पर। अब उसका मैं पनीर बनाने वाली हूँ, तभी मैंने सुबह सुबह मैंने सोचा आपको भी दिखा देती हूँ। तो अभी आज जो दूध लिया है वो अभी तक बॉईल नहीं हुआ है, अभी तक मैंने बॉईल नहीं किया क्योंकि यहाँ पर इतने सारे बर्तन भी नहीं है। ये देखिए, इसके साथ मम्मी जी ने भी घर से दूध की बोतल डाल दी थी, उसका तो मैंने दही बना दिया है। तो दूध तो मेरा बॉईल हो चुका है, परांठा भी दिख रहा होगा आपको साथ में। तो ये जो दही, अब मैं इसमें दही डालूंगी, बॉईल हो चुका है। देखिए ये पहले ही मैंने बॉईल कर दिया था, इसके अंदर थोड़ी सी मलाई भी थी, वो भी मैंने अभी डाल दी। और अभी मैं इसके अंदर डालूंगी ये दही। ये मम्मी जी ने घर से दूध की बोतल दी थी, वो फट गया था, तो उसका मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ इसके लिए। तो पहले बॉईल हो चुका है, तो अभी मैं इसके अंदर इसको ऐड कर दूँगी। तो ये देखिए मेरा बॉईल हो चुका है। पनीर बनाती बार ना हमें एक बात का ध्यान रखना होता है कि ये अच्छे से बॉईल होना चाहिए, बिल्कुल इसका पानी अलग हो जाना चाहिए, तब आपका जो पनीर है वो बहुत अच्छा बनता है। तो पनीर तो वैसे भी मैंने आपके साथ पहले शेयर कर दिया है, तो आज ज़्यादा शेयर नहीं करूँगी। और अभी पता क्या, शिवा की क्लास लगने वाली है, तो उसको कुछ आज एक्टिविटी दी है। जैसे आपको पता ही है इंडिपेंडेंस डे आने वाला है, तो इनकी कुछ एक्टिविटी होने वाली है आज, उसके लिए मैंने प्रिपरेशन की है। ये शुभी ने कलर किया है। चावल को बोला था जैसे जो हमारे फ्लैग में 3 कलर होते हैं ना, वैसा बोला था उनको चावल को कलर करने को। तो एक को ग्रीन कर दिया है, एक को सैफरन कर दिया है, और ये वाइट तो ऑलरेडी चावल हो गया। देखिए ये देखो, इसका पानी बिल्कुल अलग हो गया है। तो बस इसको मैं थोड़ा सा बॉईल और होने दूंगी क्योंकि ये फट चुका है। और इसको ध्यान रखना चाहिए कि इसको हमने हिलाना नहीं है, मतलब बिल्कुल ऐसे नहीं हिलाना है, नीचे से स्टेयर नहीं करना है, क्योंकि ये अच्छे से देखो फट चुका है। सुबह आज कितने बजे उठी है? कितने बजे उठी है आज सुबह? पूरे 9 बजे। 9 बजे उठी है, देखो। और अभी शिवा की क्लास लग चुकी है, बस मुझे क्लास इसकी ज्वाइन करनी है अब। हाँ नहीं होगा, इसको कलर हो गया। हाँ हो तो गया, क्योंकि इसने वाटर ज़्यादा डाल दिया था पानी में, वाटर कलर से बनाए हैं ये। मैं आज ले आऊंगी ऐसे वाटर कलर। हाँ जाओ निकलो, चलो चलो बैठो जल्दी। शिवा का तो पता नहीं, मैंने बनाया है नेशनल फ्लैग। हाँ पर शिवा ने टूथपिक लगा के देखो क्या कर दिया है। हाँ सुबह भी नहाई धोई कुछ भी नहीं है, पानी से भी गर्म हो चुका है अंदर। चलो वो जब आपको ब्रेक होगी ना, कितने मिनट की लगेगी ना, उसके बाद होगी आधे घंटे की ब्रेक। ठीक है। और शिवा देखो कैसे बैठा है बाहर। अभी शिवा हो गया है बीमार, शिवा को लेके जा रही हूँ हॉस्पिटल, यहाँ पर नज़दीक ही है। तो बस वहाँ पे इसको लेके जा रही हूँ, क्योंकि इसको सुबह भी इसने एक उल्टी कर दी थी, तो इसको लेके जा रही हूँ हॉस्पिटल। धूप देखिए कितनी तेज लगी है। क्या बना रही है? शिवा की एक्टिविटी जो सुबह चावल दिखाई थी, तूने मिक्स कर दिए सुबह, सारे मिक्स नहीं कर दिए। अब यहाँ से ग्रीन अलग करने थे ना, ये अलग करने थे, सैफरन अलग करने थे, ग्रीन भी नीचे गिरा रही है। ये कार्डबोर्ड काटा है हार्ट शेप का, और उसके साथ क्या है? उसके साथ क्या ये वो शकल क्या ये रखा हुआ मैंने कहीं शकल शायद पीछे या फिर कहीं पे। अभी मैं आ गई थी शिवा को दवाई लेके, और यहाँ पर टीवी लगा हुआ है। पहले मैं टीवी को ऑफ कर लेती हूँ क्योंकि मुझे आपसे बात करनी है। अभी शिवा देखो सोया है, शिवा को मैंने सुला दिया। इसको थोड़ा सा खिला के खिचड़ी बनाई थी मैंने इसको मूंग की, थोड़ा सा, जैसे डॉक्टर ने बोला था कि इसको थोड़ा पतला जैसा खाना देना, क्योंकि इसके पेट में इन्फेक्शन हो गया है, तो उस वजह से। शुभी फोन हाथ में मत पकड़ो बच्चे, दे दो। तो मैं अभी बस ऐसे लेटी थी, लंच करने के बाद लेट गई थी। और अभी पता क्या टाइम हो रहा है, अभी 4:45 हो रहे हैं, और मैंने सिर्फ फोन हाथ से पकड़ा हुआ और हाथ से ही मैं रिकॉर्डिंग कर रही हूँ। तो अभी मैं इसको उठाने वाली हूँ। दवा खाने के बाद इसको थोड़ी सी सुस्ती लग रही है, थोड़ा सुस्त हो गया है शिवा। सुबह ने पेंटिंग बनाई है, और अभी आप देख रहे होंगे मेरे चेहरे पे उदासी है। ये देखो पेंटिंग इसने बहुत अच्छी बनाई है। इसको दूसरी पेंटिंग भी चलो दिखा देती हूँ पहले आपको। ये देखो पेंटिंग में अच्छी बनाती है बहुत। तो बस एक्चुअली क्या था कि इसको ना, जैसे मैंने पहले आपको बताया, एक्चुअली आज 3rd डे है, तो मैंने ये परसों से ब्लॉग को स्टार्ट किया था, और आज मैं इसको ख़त्म करूँगी। तो मैंने 2 दिन तो ब्लॉग नहीं बनाए, क्योंकि मेरी अभी भी एडिटिंग कर रही थी मैं अभी भी वीडियो की आपके लिए। जैसे वो ट्रैवलिंग वाला ब्लॉग था उसको मैं आज डालूंगी, आई मीन आज वेडनेसडे को, आज मैं शूटिंग कर रही हूँ इसकी, तो आज डालूंगी मैं वो ट्रैवलिंग वाला। उसके भी 2 पार्ट बन रहे हैं, क्योंकि वो ना 1 घंटे की वीडियो बन गई थी,
तो मैंने सोचा, और जो कुछ कुछ सीन बड़े अच्छे होते हैं बीच में, जैसे नेचुरल जो ब्यूटी होती है, तो वो फिर काटना अच्छा नहीं लगता। तो मैंने बहुत सारे काट भी दिए उसमें, जो भी मैंने कैप्चर किए थे अच्छे अच्छे, उसके छोटे छोटे पार्ट मैंने रखे हैं। तो वो बस मैं आपके लिए एडिट कर रही थी। वो बस उसके भी 2 पार्ट मुझे बनाने पड़ेंगे। तो 2 पार्ट बन गए हैं वैसे उसके। तो बस हुआ गया था कि परसों जैसे रात को इसको उल्टियाँ हुई, लगभग मुझे लगता है 12-1 बजे के आसपास इसको वॉमिटिंग हो रही थी, और 3:30 बजे तक होती रही। तो 5-6 इसको हो गई थी। उसके बाद सुबह तक ये ठीक रहा, और इसको फिर दोपहर को 12 बजे हुई थी, उसके बाद नहीं हुई। फिर मैंने सोचा कि इसको इसकी वजह से भी हो सकती है, जैसे ट्रैवलिंग की हमने, उस वजह से भी हो सकती है। तो मैंने इसको दवाई नहीं खिलाई, फिर पानी वगैरह मैं देती रही इसको। ORS से पी नहीं रहा था, क्योंकि मैं ORS इसको दे रही थी, बट ये पी नहीं रहा था। तो उसके बाद मैंने सिंपल पानी ही पिलाया फिर, और अभी ठीक लग रहा था। पर सुबह जब ये उठा तो इसे मैंने देखा, इसका पजामा मुझे थोड़ा सा गिला लग रहा था, तो इससे लूज मोशन हो गया था सोए सोए ही। तो मैंने इसको उठाया, फिर उसके बाद इसको लूज मोशन लग गए, 3-4 हो गए। और फिर एक जैसे मैंने इसको कुछ किशमिश खिलाई, और वो खिलाया, क्या बोलते हैं उसको, थोड़ा दही खिलाया, दही के साथ थोड़ी सी चपाती खिलाई, क्योंकि दही भी पेट को हमारे ठीक करता है। तो उसने वॉमिट कर दी। फिर मुझे लगा कि अब मुझे हॉस्पिटल्स को ले जाना ही पड़ेगा, क्योंकि सुस्त हो गया था बहुत ही। तो उस टाइम भी मैंने वो थोड़ा सा आपको दिखाया था, क्योंकि मैं ज़्यादा वीडियो नहीं बना सकती थी पास में ही। तो हॉस्पिटल भी नहीं बोलूँगी मैं, डिस्पेंसरी टाइप में है। हॉस्पिटल तो यहाँ से लगभग 15-20 किलोमीटर होगा, और बाकी वो डिस्पेंसरी टाइप में है। तो वहाँ वो है, और बाकी क्लिनिक भी है। तो क्लिनिक में मैं इसको लेके गई थी। तो वहाँ पे इसको दिखाया, तो उन्होंने बोला कि इसके पेट में इन्फेक्शन हो गया है, जैसे हो जाता है कुछ खाने पीने से या कुछ गंदा पानी पीने से हो जाता है इन्फेक्शन। तो बस अभी वही दवाई खिलाई है। अभी तो उसके बाद उसको अभी तो उसके बाद ठीक है, वॉमिट भी नहीं हुई। वॉमिट मैंने आपको भी नहीं बताया बेटा। तो फिर मेरे हस्बैंड की कॉल आई थी, 1 बजे उनकी कॉल आई थी। जैसे मैं उनको पहले कॉल कर रही थी, तो 1 या 1:30 बजे के आसपास उनकी कॉल आई थी। उस टाइम वो लंच करने बाहर निकलते हैं। तो वो लंच करने आए थे, तो उन्होंने बताया, मैंने उनको बताया कि ऐसा ऐसा हो गया है, शिवा बीमार हो गया है। सुबह तो ये जब वो ड्यूटी गया तो उस टाइम तक तो ठीक था। तो फिर मैंने ऐसा ऐसा बताया। फिर उन्होंने मुझे बताया कि यहाँ पे बहुत बड़ा स्लाइड हो गया है ऊपर, जो उनकी साइड के ऊपर जो NH वाला रोड है, वहाँ पे बहुत बड़ा स्लाइड हो गया है, और ठीक उनकी साइड के बिल्कुल सामने हुआ है वो। और वहाँ पे ना एक बस दब गई है पूरी नीचे। अब पता नहीं उसमें कितने लोग वो होंगे, क्योंकि मुझे लगता है वो पूरा पहाड़ ही आ गया ऊपर से। यहाँ पर बहुत ज़्यादा स्लाइड, ये किन्नौर है। अभी तो हम शिमला में हैं, तो जहाँ पे मेरे हस्बैंड जाते हैं ड्यूटी, वो डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में पड़ता है। तो वहाँ पे स्लाइड वगैरह बहुत आते रहते हैं, और इधर भी स्लाइड बहुत आते हैं। तो वो वाला एरिया थोड़ा स्लाइडिंग वाला है। तो वहाँ पे हाँ, बहुत स्लाइडिंग वाला एरिया है। वहाँ पे एक बस बोल रही है, एक बस दब गई है, कहते हैं स्लाइड जहाँ हुआ है उसके नीचे, और गाड़ियाँ और भी दबी होने की आशंका है। और वहाँ से पत्थर, सुन लो बेटा अभी, और वहाँ से पत्थर नीचे आए, उनके जो साइड वाला एरिया है वहाँ पे भी पत्थर आए हैं। और वहाँ पे वो बता रहे थे, जैसे कि एक ड्राइवर था शायद, उनको भी पत्थर लगा, और उनकी मौके पर ही मौत हो गई है। तो सुन के बहुत बुरा लगा। मतलब मन थोड़ा सा अपसेट था, इसलिए मैंने कब से आपसे के साथ भी बात नहीं की, और मैंने ये बात सुबह को भी नहीं बताई। तो यहाँ पे बहुत खतरा रहता है हर वक्त, कहीं भी। मतलब वो बेचारा, वो तो थोड़े शायद भागे भी होने इधर उधर को, बट फिर भी शायद वो एक्सपायर हो गया। उनके साथ एक और भी थे, वो शायद बच गए हैं। और सोचो वहाँ से ना नीचे, मैं आपको बताऊँ, लगभग बहुत खाई है, बहुत है। मतलब वहाँ से हाइट नीचे तक, वहाँ तक पत्थर कैसे आ गए, और है सीधा ढलान वाला एरिया नीचे को। तो भागने को शायद टाइम था, बट जब तक वो ईश्वर नहीं चाहता ना, तब तक इंसान कुछ नहीं कर सकता। जब उसका बुलावा आ जाता है, तो हम शायद कुछ भी नहीं कर सकते। तो यहाँ से ना ऊपर से लगातार एम्बुलेंस के जाने की आवाज़ आ रही है, क्योंकि वे साथ में ही है, जैसे सड़क है साथ में ही। तो लगातार एम्बुलेंस जाने की आवाज़ आ रही है। तो मुझे ना बिल्कुल घबराहट सी हो रही है, कंपन सी पड़ रही है। मतलब मैं बता नहीं सकती आपको। चलिए, अभी मैं ब्लॉग को यहीं पर ही ख़त्म कर रही हूँ। मैंने सोचा था कि आपके लिए अच्छा सा ब्लॉग बनाऊँगी आज, और बताऊँगी आपको अच्छा सा, पर कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। शिवा बीमार है, और उधर वहाँ पे इतने सारे पत्थरों का गिरना, और मेरा अभी तक होमवर्क ना होना।
होमवर्क तो चलो बच्चे होता रहेगा, पर जो इंसान गए ना वो वापस नहीं आएंगे घर से। तो बेचारे क्या बोल के गए होंगे, सुबह क्या पता नहीं, पर बहुत अजीब सा लग रहा है मुझे, पता नहीं क्यों। चलिए मैं अभी ब्लॉग को यहीं पर ही ख़त्म कर रही हूँ। अब ज़्यादा नहीं बोलूँगी, आपको पसंद आया होगा या नहीं पसंद आया होगा, क्योंकि हालात कुछ ऐसे हैं, आप भी समझ सकते हो।